Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. How are you? I hope you'll be fine. I'm here with a new chapter. That is chapter number 4 of your textbook, Collecting Things. And we are going to learn something new in this chapter. It's a very interesting chapter related to your daily routine. The things that you love to do in your leisure time, in your free time, is called your hobby. And some people usually have hobbies of collecting new things. Or the things that they like, they collect in their free time. So this is all about a hobby. And in the end of the chapter, when we'll be completing the chapter, inshallah, you'll be able to write about your hobbies. So this chapter will help you out in writing essays on the most favorable and most common topic, that is my hobby, right? So let's begin with the words to know box. Here we have been provided with few words meanings, and later I'm going to share more words meaning that will come across in the chapter. Archaeology, the scientific study of ancient cultures through the examination of buildings, graves, tools and other things dug up from the ground. So basically, students, like we used to learn about different subjects, this is also a subject. It's in a study. For example, we learn about biology, chemistry and physics. These are some chapters. Similarly, we learned about psychology and other things. Similarly, this is a scientific study, right? And in that specific study, what do we learn? We learn about ancient cultures, the old age cultures that belonged to old age, and that is old times. And how do we come to know about ancient cultures? Through the examination of buildings, graves, tools and other things dug up from the ground. Like students, you must be aware of some of the old civilizations like Mohenjo-daro. तो कैसे पता है हमें मोहनजोदारो के बारे में? स्टूडेंट्स, वहाँ पर कोई गया और उसने कुछ चीज़ें इस तरह से पाई वहाँ पर कि वहाँ की पूरी फिर खुदाई की गई तो पता चला कि यहाँ पर पुराने वक्तों में कोई शहर आबाद था. ठीक है, तो ओल्ड जो हमारे पास सिविलाइजेशंस हैं, जो चीज़ें हमारे पास बहुत कदीम हैं, पुरानी हैं, उनकी जो स्टडी होती है, उनके बारे में जो कुछ पढ़ाई होती है, दैट इज़ आर्कियोलॉजी. ठीक है, बोटैनिस्ट इज समबडी विद अ साइंटिफिक इंटरेस्ट इन प्लांट्स. ठीक है, बॉटनी इज बेसिकली रिलेटेड टू प्लांट्स. सो बोटैनिस्ट इज अ पर्सन, इज अ साइंटिस्ट हु इज इंटरेस्टेड इन प्लांट्स. कैबिनेट एंड अ ब्राइट पीस ऑफ फर्नीचर कंसिस्टिंग ऑफ ड्रॉअर शेल्व्स एंड कंपार्टमेंट्स फॉर स्टोरिंग और डिस्प्लेइंग ऑब्जेक्ट्स. लाइक वी यूज टू हैव कबर्ड्स स्टूडेंट्स, कैबिनेट इज बिट डिफरेंट. वी यूज टू हैव कैबिनेट्स फॉर कीपिंग आर थिंग्स अलाइक. वी यूज टू कीप आर बुक्स इन द शेल्व्स एंड वी यूज टू कीप थिंग्स अलाइक डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स एंड कटलरी इन कैबिनेट्स, राइट? So it's an upright piece of furniture. It's a sort of a furniture where we have drawers and shelves and compartments. And what do we keep in that? We can keep anything. It's basically for storing or displaying objects. Preserving means keeping something protected, storing carefully. Preserve means to store something in such a way to protect it. ठीक है, जैसे हम फ्रिज में अपनी चीज़ें जो रेफ्रिजरेट करते हैं या फ्रीज करते हैं तो हम क्या करते हैं, उनको प्रिजर्व कर लेते हैं, कंजर्व कर लेते हैं, उनको हिफाजत के साथ रख देते हैं ताकि वो कुछ टाइम तक यूटिलाइज कर सकें. ठीक है, सो दीज वर सम ऑफ द वर्ड्स मीनिंग्स दैट वी हैव कवर्ड एंड नाउ विल मूव टूवर्ड्स द एक्सप्लेनेशन ऑफ द चैप्टर. Have you ever thought about making a collection of something? Collecting has always been a pleasant pastime for millions of children all over the world. The world is so full of interesting things that quite often children and adults too become interested in collecting. तो बच्चों, कभी आपने कोई चीज़ कलेक्ट की है? कोई भी चीज़ हो सकती है वो, क्योंकि दुनिया में हमारे मुख्तलिफ चीज़ें हैं और इतनी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं कि कभी कभी बच्चे और कभी कभी बच्चों के अलावा बड़े भी इस चीज़ में इंटरेस्टेड होते हैं कि वो नई नई चीज़ें जमा करें, कलेक्ट करें. व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स डू पीपल कलेक्ट? पीपल क्या क्या चीज़ें जो है वो जमा करते हैं? द आंसर टू दिस इज एनीथिंग एंड एवरीथिंग. देयर इज नो रूल दैट सेज अ पर्टिकुलर थिंग काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट मस्ट नॉट बी कलेक्टेड. स्टैम्प्स, शेल्स, बटरफ्लाइज, हैट्स, फेदर्स, लीव्स, स्टोन्स, मैच बॉक्स, कवर्स, एंटीक्स,
plates, costumes, cars, and 1001 other things are collected by people in every corner of the world. Not in a specific place, but every corner, in every corner of the world, people usually collect things. And it could be anything or everything, right? Whatever we look around and we found around us could be collected by anybody. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास वो चीज़ें जो है वो हमें बताई गई हैं जो यूजुअली पीपल कलेक्ट करते हैं, लेकिन दुनिया में कोई भी चीज़ ऐसी हो सकती है जिसको कलेक्ट किया जा सके. सम पीपल बिगिन अ कलेक्शन एज अ हॉबी. हेयर स्टार्ट्स अबाउट हॉबी. तो लोग, कुछ लोग इसको अपना मशगला बना लेते हैं. मशगला किसको कहा जाता है स्टूडेंट्स? हॉबी किसको कहा जाता है? वो काम जो हम अपने फारिग वक्त में करने को पसंद करते हैं. जब भी हम फ्री हों तो हम जिस चीज़ को करने को प्रेफर करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड अवर हॉबी. इट इज़ एन एन्जॉयबल वे टू स्पेंड अ रेनी आफ्टरनून और सम फ्री टाइम. तो किसी भी फारिग वक्त को या किसी भी अच्छे सीज़न को आप बड़े मज़े से इन्जॉय कर सकते हैं अगर आपकी जो है वो ये हॉबी है कोई चीज़ कलेक्ट करना. क्वाइट ऑफन व्हाट स्टार्ट्स ऑफ एज अ हॉबी और past time develops into a more serious study or even a profession. Though sometimes people choose to make it their profession. For example, a child who is interested in his stamps may in adult life want to work with his stamps, or may he join the job of a postman. One who collects old coins may later on become interested in history and archaeology. A collector of flowers may become a botanist. So these are some of the things that people can choose as their profession. ठीक है, तो जो लोगों को शौक होता है वो आगे जाके उसको अपना profession भी बना लेते हैं, अपना पेशा बना लेते हैं, यानी उसी से वो अपनी earnings start कर देते हैं. How does a person start a collection? अपनी कलेक्शन कैसे स्टार्ट कर सकते हैं आप, कैसे की जाती है? दिस इज़ नॉट एज ईजी अ क्वेश्चन एज इट सीम्स. ये बहुत आसान बात नहीं है, जैसे ये सवाल इतना आसान लग रहा है ना कि कैसे कलेक्शन स्टार्ट की जा सकती है. तो इट्स नॉट दैट ईजी एज इट सीम्स. इतनी आसान नहीं है जितनी ये नज़र आ रही है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिसाइड वॉट यू आर गोइंग टू कलेक्ट. यू विल ऑफकोर्स बी इन्फ्लुएंस्ड बाय नंबर ऑफ थिंग्स. इन द एंड यू विल वॉन्ट टू कलेक्ट समथिंग दैट यू आर इंटरेस्टेड इन. ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको क्या कलेक्ट करना है, क्या चीज़ है जो आपको जमा करनी है. क्योंकि आपके इर्द गिर्द तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं, आपको क्या चीज़ पसंद है, किस चीज़ में आप अपना जो है वो शुगर रखते हैं. योर डिसीजन विल डिपेंड ऑन वेदर द थिंग्स यू विश टू कलेक्ट आर अवेलेबल नियर यू. उसके बाद आपको ये देखना पड़ेगा कि जो चीज़ में आप इंटरेस्टेड हैं, जो आप कलेक्ट करना चाहते हैं, क्या वो आपके पास अवेलेबल भी है, करीब है आपके, यानी आपको वो चीज़ मिल भी जाएगी आसानी से या नहीं. हो सकता है एक चीज़ आपको पसंद आ रही हो लेकिन वो आपकी रेंज से बाहर हो, वो आप जिस इलाके में रहते हो वहाँ पर अवेलेबल ना हो या रेयरली पाई जाती हो. फॉर एग्जाम्पल, इट्स नो यूज़ कलेक्टिंग सी शेल्स इफ़ यू लिव माइल्स अवे फ्रॉम द सी. तो अगर आपको मशगला आप ये बना लें कि जो सीपियाँ होती हैं समंदर में, वो आप जमा करने का मशगला बनाएं, लेकिन आप समंदर से कई मील दूर रहते हैं, इज़ इट पॉसिबल फॉर यू टू ऑप्ट इट एज योर हॉबी? क्योंकि आपके लिए रोज़ समंदर पर जाना पॉसिबल नहीं होगा, तो कैसे आपकी हॉबी बन सकती है? सेल्डम विजिट द सी साइड. कभी कभार सी साइड जाते हुए no one living near the sea who might send you seashells. और कोई करीब में आपका समंदर के आपका कोई रिलेटिव भी ना रहता हो, फिर आप क्या करेंगे? इट्स नो यूज कलेक्टिंग फ्लावर्स इफ यू सेल्डम विजिट अ गार्डन और द कंट्री साइड. और इसी तरह से अगर आपको फ्लावर्स की जो है बहुत आपको पसंद है, लेकिन आप बहुत कम जो है वो गार्डन्स को विज़िट करते हैं या कंट्री साइड जाते हैं जहाँ पर आपको फ्लावर्स रेडीली अवेलेबल मिल जाएं, तो आपके लिए ये किसी भी काम का नहीं होगा. लेट्स डिस्कस सम ऑफ द वर्ड्स मीनिंग स्टूडेंट्स हेयर. प्लेजेंट कहते हैं नाइस, कूल, अट्रैक्टिव, बहुत ही खुशगवार. पर्टिकुलर, स्पेसिफिक, स्पेशल, खास. एंटीक्स, एंशियंट, ओल्ड एज, म्यूजियम पीस, आसार कदीमा की चीज़ें, पुरानी चीज़ें. कॉस्ट्यूम्स, आउटफिट, ड्रेस, कोई भी खास ड्रेस. स्पेंड, पे आउट, कंज्यूम, खर्च कर देना. डेवलप, ग्रो, एक्सपेंड, बिल्ड अप, ग्रो कर जाना, बढ़ जाना, आगे की तरफ इंक्रीज कर जाना. आर्कियोलॉजी, प्री हिस्ट्री, हिस्टोरियन, बोटैनिस्ट, प्लांट साइंटिस्ट. इन्फ्लुएंस्ड, अफेक्टेड. अवेलेबल मीन्स रेडी फॉर यूज एट हैंड, एक चीज़ जो आपको आसानी के साथ दस्तियाब हो, आसानी के साथ मिल जाए. सी शेल्स, रॉक क्रिस्टल्स को कहा जाता है जो आपको समंदर पर मिलते हैं. सेल्डम मीन्स हार्डली एवर, अ फ्यू टाइम्स, कभी कभार, बहुत मुश्किल से.
कंट्री साइड सराउंडिंग्स, एक शहर के जो मज़ाफात होते हैं उसको हम कंट्री साइड कहते हैं. ऑप्टेंट, ऑप्टेंट मीन्स सेम एज अवेलेबल. ऑप्टेंट का मतलब होता है कोई चीज़ हासिल कर लेना. सॉरी, अवेलेबल इज़ डिफरेंट, ऑप्टेंट इज़ डिफरेंट. ऑप्टेंट कहते हैं कोई चीज़ हासिल कर लेना, अचीव कर लेना, गेंड. ठीक है, दैट इज ऑल्सो गेटिंग समथिंग. One of the reasons why stamp collecting was so popular is because stamps were easily obtained. ठीक है, stamp collecting क्यों इतनी ज़्यादा लोगों के दरमियान में popular है, क्यों इतनी ज़्यादा लोग ये इस चीज़ को choose करते हैं, क्योंकि आसानी से मिल जाते हैं stamps. Most people had friends in distant places who wrote letters to them. तो बहुत सारे लोगों के जो है दोस्त दूर दूर रहते होते हैं, वो उनको usually letters लिख रहे होते हैं. Quite often children became interested in writing to a pen friend, a person whom they had never met and who lived in a foreign country. कभी कभी बच्चे pen friends बना लेते हैं. Pen friends कहते हैं उनको जिनसे आपकी कलमी दोस्ती होती है, यानी वो भी लिख रहे होते हैं, आप भी लिख रहे होते हैं, और आपस में आप कनेक्ट हो जाते हैं वाया इंटरनेट. ठीक है, और वो अलग अलग कंट्रीज़ में रह रहे होते हैं. तो होता ये है कि जब आपके डिस्टेंट प्लेसेस पे, यानी कि दूर फासले पर आपके फ्रेंड्स रह रहे होते हैं और वो आपको ख़त लिख रहे होते हैं, तो व्हेन एन एनवेलप विद अ कलरफुल स्टैम्प अराइव्स इन द पोस्ट, यू माइट से व्हाट अ लवली स्टैम्प. ठीक है, तो ऐसे में जब आपके पास लेटर आता है, आप उसके ऊपर कोई खूबसूरत से स्टैम्प देखते हैं, तो आप क्या कहते हैं, बड़ा प्यारा स्टैम्प है, इट्स अ पिटी टू थ्रो इट अवे, ये बहुत ही ज्यादती होगी कि मैं इस स्टैम्प को डस्टबिन में डाल दूँ. दैट स्टैम्प देन बिकेम्स द फर्स्ट इन योर कलेक्शन, और इस तरह से आप वहीं से स्टैम्प को कलेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं. इट इज़ द स्टार्ट ऑफ अ न्यू एंड इंटरेस्टिंग हॉबी, यहाँ से आपकी एक नई हॉबी की शुरुआत होती है. देर आर मैनी वेज ऑफ कीपिंग अ कलेक्शन, और भी बहुत सारे तरीके होते हैं किसी भी चीज़ की कलेक्शन को बढ़ाने के लिए. स्टैम्प्स में भी पुट इन टू एन एल्बम, स्टोन्स और बॉटल्स विल हैव टू बी केप्ट इन कैबिनेट्स और इन बॉक्सेस, एंड फ्लावर्स कैन बी प्रेस्ड एंड पेस्टेड इन टू अ स्क्रैप बुक. तो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स आर कलेक्टेड इन डिफरेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स. स्टैम्प्स को आप किस तरह से, एक एल्बम आपने बनाई, ठीक है, एल्बम किसको कहा जाता है स्टूडेंट्स, जिसके अंदर हम अपने पिक्चर्स वगैरह को पेस्ट करते हैं. तो आपने एक एल्बम बनाई, उसके अंदर आपने अपने स्टैम्प्स को कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया. ठीक है, अगर आप कोई सर्टेन स्टोन्स या बॉटल्स को कलेक्ट कर रहे हैं, तो उसको आप किस में रखेंगे, एक कैबिनेट में सजाएंगे, ठीक है, या बॉक्सेस के अंदर सजाएंगे कि डिफरेंट सॉर्ट ऑफ आपने जो है वो स्टोन्स कलेक्ट किए हैं, तो उसको आप कैबिनेट्स वगैरह के अंदर रख सकते हैं. इसी तरह से अगर आप फ्लावर्स को कलेक्ट करते हैं, तो आप क्या करेंगे, उनको प्रेस करेंगे और बुक्स के बीच में रख देंगे, एक स्क्रैप बुक लेंगे, उसके अंदर अपनी फ्लावर्स की कलेक्शन को आप डालना शुरू कर देंगे. तो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स आर कलेक्टेड इन डिफरेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स. हेयर आर सम टिप्स टू स्टार्ट अ कलेक्शन ऑफ फ्लावर्स स्टूडेंट्स. नंबर वन, नेवर पिक मोर फ्लावर्स देन यू नीड फॉर स्टडी. कभी भी आपने फ्लावर्स को बिला वजह नहीं तोड़ना स्टूडेंट्स. ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि लाइक अस, लाइक एनिमल्स, प्लांट्स आर ऑल्सो लिविंग बींग्स. ठीक है, वो भी जिंदा मखलूक हैं, अल्लाह ताला की सांस लेते हैं. ठीक है, तो इसलिए हमें सिर्फ उतने फ्लावर्स लेने हैं जितनी हमें ज़रूरत है अपनी स्क्रैप बुक में रखने के लिए, अपनी स्टडी के लिए. सम ऑफ द थिंग्स यू विल नीड, अ नोटबुक, अ पेंसिल, एन एल्बम और स्क्रैप बुक, टू पीसेस ऑफ कार्डबोर्ड अप्रॉक्सीमेटली 25 cm x 20 cm, क्लीन न्यूज़पेपर, अ मैग्नीफाइंग ग्लास, यूजफुल बट नॉट एसेंशियल, प्रैक्टिस ड्राइंग सो दैट यू कैन कॉपी अ लीफ और अ फ्लावर विद एक्यूरेसी एंड स्पीड. तो अब आपने क्या करना है, एक नोटबुक लेनी है, पेंसिल लेना है, एक एल्बम या स्क्रैप बुक ले लीजिए जिसमें भी आप अपने जो है वो फ्लावर्स को कलेक्ट करना चाहते हैं, दो पीसेस ऑफ हार्डबोर्ड ले लें आप, ठीक है, और क्लीन न्यूज़पेपर ले लें एक, और मैग्नीफाइंग ग्लास ले लें, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, अगर मिल जाता है तो काम आएगा आपके. उसके बाद अब आपने कोई भी लीफ लेना है या आपने फ्लावर लेना है, और उसके बाद आपने उसकी ड्राइंग करनी है उस नोटबुक के अंदर या अपनी एल्बम या स्क्रैप बुक के अंदर. ठीक है, देयर यू कैन स्टार्ट योर कलेक्टिंग कलेक्शन ऑफ फ्लावर्स. प्रिजर्विंग फ्लावर्स एंड लीव्स इज़ क्वाइट ईजी. ठीक है, इनको प्रिजर्व करना
सिक्योर करके रखना, ये भी आसान होता है. व्हेन यू हैव पिक्ड द सैंपल यू वांट, प्लेस इट ऑन अ शीट ऑफ न्यूज़पेपर. प्लेस द न्यूज़पेपर ऑन अ शीट ऑफ कार्डबोर्ड. ऑन टॉप ऑफ द फ्लावर पुट अनदर पीस ऑफ न्यूज़पेपर एंड अनदर पीस ऑफ कार्डबोर्ड. पुट अ फ्यू हैवी बॉक्स ऑन टॉप एंड लीव इट फॉर अ फ्यू डेज. इफ द फ्लावर और द लीव्स आर जूसी यू मे नीड टू चेंज द न्यूज़पेपर. द फ्लावर विल बी रेडी टू पुट इनटू योर एल्बम इन अबाउट 2 वीक्स. तो यहाँ पर जो न्यूज़पेपर और कार्डबोर्ड लिए हैं उसका रीज़न आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स. आपने एक कार्डबोर्ड लेना है, उसके ऊपर एक न्यूज़पेपर लगाना है, उसके ऊपर अपना फ्लावर रखना है, उसके बाद उसके ऊपर फ्लावर के ऊपर आपने फिर न्यूज़पेपर लगाना है और एक कार्डबोर्ड रखना है, उसके ऊपर किसी बुक के अंदर उसको प्रेस करके रख देना है दो पेजेस के बीच में. इससे होगा क्या कि जितना भी जूस है फ्लावर का वो सारा का सारा रिलीज हो जाएगा, ठीक है, और आपके लिए वो थोड़े दिनों में रेडी हो जाएगा. जब वो खुश्क हो जाएगा तो उसके बाद फिर वो ख़राब नहीं होगा, ठीक है. व्हेन द फ्लावर हैज़ बीन टेकन आउट ऑफ द प्रेस, प्लेस इट ऑन सम क्लीन पेपर. फिक्स इट विद टाइनी ड्रॉप्स ऑफ ग्लू और विद स्ट्रिप्स ऑफ गम्ड पेपर. पेस्ट द होल पेज इन योर एल्बम. उसके बाद आपने क्या करना है, बहुत आराम से उस फ्लावर को उठाना है और ग्लू लगा के एक पेज के ऊपर उसको स्टिक कर देना है. स्टिक करने के बाद फिर आप उसको अपनी एल्बम के अंदर जो है वो पेस्ट कर सकते हैं. इन एडिशन टू पुटिंग सैम्पल्स ऑफ फ्लावर्स इन योर रिकॉर्ड बुक, यू विल हैव टू मेक नोट्स अबाउट द फ्लावर्स, ठीक है. अब फ्लावर्स की कलेक्शन के साथ साथ आपने नोट्स भी बनाने हैं तमाम फ्लावर्स के लिए, एज इट इज़ गिवन टू यू हेयर. राइट स्टूडेंट्स, आपने जो भी फ्लावर लगाना है उसके यहाँ पर उसके नेम के साथ उसके बारे में भी लिखना है, ठीक है. तो अब ये किस तरह से करोगे आप, इफ़ यू आर गुड एट ड्राइंग यू कैन मेक ड्राइंग्स ऑफ द फ्लावर्स, ठीक है, एंड प्लांट्स दैट दे कम फ्रॉम. तो आप अगर चाहो तो फ्लावर्स को इटसेल्फ स्टिक करने के बजाय उनकी प्यारी प्यारी सी ड्राइंग्स बनाओ और उनके प्लांट्स के बारे में सारा रिकॉर्ड अपने पास जमा कर लो, ठीक है. और आप यहाँ पर क्या क्या बताओगे उनके बारे में. इन एडिशन टू पुटिंग सैम्पल्स ऑफ फ्लावर्स इन योर रिकॉर्ड बुक, यू विल हैव टू मेक नोट्स अबाउट द फ्लावर्स. यू कैन रिकॉर्ड द नेम, व्हेन एंड वेयर इट वॉज फाउंड, इट्स साइज, द कलर एंड शेप एंड एनी अदर डिटेल यू विश, ठीक है. तो आप उसके बारे में एज मच डिटेल एज पॉसिबल डाल सकते हो, ठीक है. हेयर इज अ पेज फ्रॉम अ फ्लावर रिकॉर्ड बुक. एक एल्बम के अंदर से एक पेज इन्होंने यहाँ पर आपको दिया है एज अ सैम्पल, ताकि आप अगर अपनी फ्लावर बुक बनाना चाहें तो उसके लिए आपको आसानी होगी. सबसे पहले फ्लावर का नेम लिखा है, यहाँ पर उसकी पिक्चर है, चाहे आप ड्रॉ कर लो, चाहे उसको पेस्ट कर लो. उसके पेटल्स हैं, उसके पनखड़ियाँ जो होती हैं, पत्तियाँ जो होती हैं उसको अलग अलग करके भी लगाया हुआ है, और उसके लीव्स कैसे होते हैं जिस प्लांट में वो होता है वो भी लगा दिया, ठीक है. किस डेट को ये फ्लावर आपने जो है वो कलेक्ट किया था वो लिखिए. कहाँ से कलेक्ट किया था, आज़ाद गार्डन, आपने जहाँ से भी कलेक्ट किया हो वो प्लेस लिखिए. उसका साइज़ लिखिए कि उस एग्जैक्टली उसका साइज़ कितना है फ्लावर का, उसका कलर क्या है, और उसके बाद आपने उसके बारे में नोट्स लिखिए. दैट ग्रोज ऑन अ क्रीपर, ये कहाँ ग्रो करता है, क्रीपर के ऊपर ग्रो करता है. तो अगर आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है तो आप उसके बारे में लिख सकते हो. तो दिस इज़ हाउ स्टूडेंट्स यू कैन स्टार्ट कलेक्टिंग थिंग्स एंड यू कैन मेक इट योर हॉबी. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग हॉबी एंड लाइकवाइज यू could have some other hobby also, but you must have some sort of hobby that is useful for you. ठीक है, तो here the chapter ends and we have completed the explanation. Let's discuss some more words meanings. So distant means far off, out of the way, दूर परे. pen friend class fellow को भी कहा जाता है और कलमी दोस्त को कहा जाता है कि जो एक साथ आप कुछ लिखते हो. arrives means foreign means overseas, external to a thing. foreign कहते हैं बैरूनी, बाहर, यानी जो लोग आपके कंट्री से बाहर रहते हैं वो आपके लिए foreigners होते हैं. arrives means to come, appear, आ जाना, पहुँच जाना. pity, disgrace, shame, बेइज्जत करना, जलील करना. cabinets, cupboards, closet that have shelves and different sort of the open sort of cupboards. scrapbook collection, notebook, portfolio. scrapbook आपको पता है जिसके अंदर आप drawing करते हैं. magnifying, enhanced, enlarged, increased. magnifying glass को magnifying glass क्यों कहा जाता है, क्योंकि उसमें आप जो भी चीज़ देखते हैं तो फिर वो आपको बड़ी नज़र आती है. essential, necessary, important. कोई चीज़ बहुत ज़रूरी हो उसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है essential. accuracy means correctness, exactness and perfection of something. ठीक है, कि कोई चीज़ कितनी ज़्यादा सही है ये उसकी accuracy है, correctness है. ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल द एंड. आई होप यू लाइक इट. प्लीज़ टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन अबाउट योर हॉबीज. शेयर द वीडियो, सब्सक्राइब टू द चैनल इफ यू आर न्यू. टेक केयर.
अल्लाह हाफिज़।